खांसी की परेशानी, गले की खराश, बलगम, सांस लेने में तकलीफ, क्या ये आपकी जिंदगी को परेशान कर रही है? पेश है रेहोप ग्लोबल का आयु कफ सील। 100% आयुर्वेदिक सिरप, तुलसी, वसाका, अदरक और मुलेठी की शक्ति से खांसी को कहे अलविदा। आयु कफ सील गले की खराश शांत करे, बलगम हटाए, सांस लेना आसान बनाए और इम्यूनिटी बढ़ाए। इसमें 12 और तरह की औषधियाँ, काली मिर्च, पिपली, तुलसी, बहेड़ा, अदरक, मुलेठी, अश्वगंधा, शुद्ध शहद, प्राकृतिक